बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौसम सरमा चल रहा है और इसी हवाले से हमारी वीडियो का सिलसिला जारी था, जिसके हम जिक्र कर रहे थे नज़ला खांसी बुखार का ताल्लुक सर्दियों से, एलर्जी से, किस चीज़ से है। आज हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे हम कि मैदे की तेज़ाबियत से किस तरह से नज़ला खांसी बुखार होता है। तो मैदे की तेज़ाबियत से जो नज़ला खांसी बुखार होता है उसकी एक वजह यह है कि मैदे की तेज़ाबियत जो है, मैदा तेज़ाब बनाता है क्योंकि खाना हजम करना होता है, और मैदे की तेज़ाब HCl जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है ये मैदे में बनता है, और ये HCl जो है ये प्रोटीन को हजम करने में ज़रूरी है, और प्रोटीन और पेप्सिनोजिन को जो है पेप्सिन में तब्दील करता है। लेकिन ये मैदे के अंदर रहे तो ज़्यादा अच्छा, क्योंकि मैदे की दीवार पे एक बाइकार्बोनेट की लेयर होती है जो मैदे की तेज़ाबियत का असर मैदे पे नहीं होने देती। लेकिन अगर वो मैदे से तेज़ाबी बुखारात और तेज़ाबी पानी वो जब वापस ग़िज़ा की नाली की तरफ आना शुरू होते हैं तो फिर ये आते हुए गले को टच करते हैं, तो गले को टच करने से फिर गले में इन्फेक्शन हो जाता है। अब ये देखना है कि मैदे की तेज़ाबियत और तेज़ाबी बुखारात जो है वो किन कंडीशन में ग़िज़ा की नाली में आते हैं और किस कंडीशन में नहीं आते, क्योंकि हर एक के तो नहीं आते ना। तो जिनके आते हैं उन पे हम बात कर लेते हैं कि मैदे का तेज़ाबी पानी जो है वो किस तरीके से ग़िज़ा की नाली में आता है और कैसे फिर गले में पहुंचता है। तो आता क्यों है, तो पहले समझ लें कि ये आता क्यों नहीं है। तो जब खाना हम खाते हैं और खाना खा के रुक जाते हैं तो जो ग़िज़ा की नाली और मैदे का शुरू और ग़िज़ा की नाली का एंड, यहाँ पे लॉक लग जाता है, जिससे खाना जो है वो वापस ग़िज़ा की नाली की तरफ नहीं आता। लेकिन कुछ हमारी आदतें ऐसी हो जाती हैं कि जिससे वो लॉक जो लगता है वो थोड़ा लूज हो जाता है। लूज होने की वजह क्या है कि खाना हम ओवर खा लेते हैं। एक रोटी की भूख है तो दो खा ली, ज्यादा खा लिया, खाना खा लिया तो वो पेट फूलेगा, मैदा फूलेगा, मैदा फूलेगा तो वो गेट थोड़ा लूज होगा, और जब ज्यादा खाएंगे तो मैदे से तेजाब भी ज्यादा निकलेगा, तो तेजाब ज्यादा, फिर उसके बाद जो है तेजाब ज्यादा, ये ज्यादा और गेट हो गया लूज, तो पानी ऊपर की तरफ आता है। तो दूसरी जो वजह है वो कुछ खुराक है, एक खाने का ज्यादा होना, दूसरा फैटी खाना, ऑयली खाना, चर्बी वाला खाना जो कि देर तक मैदे में रखा हुआ है और वो हजम ही नहीं हो रहा, तो वो फिर वो खाना तेजाब और वो बुखारात ऊपर की तरफ आना शुरू होते हैं। तीसरा ये है कि खाना खा के बैठे हुए हैं, अब हम चल फिर ही नहीं रहे और लेट गए, तो तेजाबी पानी वापस फिर ग़िज़ा की नाली की तरफ आएगा, वो मैदे की तेजाबियत को ज्यादा बढ़ा देता है, मैदे की तेजाबियत। और कुछ दवाएं हैं, क्योंकि कुछ लोग जो वो बैठे रहते हैं, बैठे रहने की वजह से फिर जोड़ों में भी दर्द होगा, तो या मैदा खराब हो जाता है या जोड़ों में दर्द आ जाता है, फिर वो जोड़ों के दर्द की दवा लेते हैं तो फिर उससे फिर मैदा खराब, मैदे में तेजाबियत ज्यादा आती है, क्योंकि दर्द की दवाएं लेने से जो मैदे की जो प्रोटेक्टिव लेयर बाइकार्बोनेट बनती है वो भी डिस्टर्ब हो जाती है। जब खाना मैदे से जब ग़िज़ा की नाली की तरफ आता है तो यही खाना आके से गला इन्फ्लेम हुआ, इन्फ्लेम से इन्फेक्शन, अगर वो नाक की तरफ थोड़ा सा आ जाता है तो फिर नाक बंद, नज़ला शुरू और नाक बहना, अगर वो सांस की नाली की तरफ चले जाते हैं बुखारात, तो फिर उससे खांसी भी हो जाएगी और वॉइस भी आपकी चेंज हो जाएगी, आवाज़ चेंज हो जाएगी, हॉर्सनेस ऑफ वॉइस सुबह में पता लगा। ये अक्सर अमूमन ऐसा तब होता है जब हम कोई दावत वगैरह खा के रात में आके और सो जाते हैं। इसके अलावा अगर ये ज्यादा रहता है प्रॉब्लम, तो अपने कपड़े देख लें कि कपड़े तो तंग नहीं पहने हुए, अगर तंग कपड़े पहनते हैं तो उसमें पेट को ऐसे करके रखेंगे तो खाना थोड़ा भी ऊपर की तरफ आ जाएगा। कपड़े लूज पहनने, रिलैक्स रहना है, वॉक करनी है, एक्सरसाइज की तरफ फिर आऊँगा, खाना कम, तो ना मैदे की तेजाबियत होगी, ना गर्ड होगा, और इसकी वजह से जो गला ख़राब होता है, गले का इन्फेक्शन होता है, वो भी नहीं होगा, क्योंकि बाज़ दफ़ा खांसी ठीक नहीं हो रही होती तो फिर हम उसे मैदे की तेजाबियत की दवा देते हैं तो उसकी खांसी भी ठीक हो जाती है। तो ये थी आज तक की बात। अगली जो हमारी वीडियो आएगी तो वो देखते हैं कि हम सर्दियों में दर्द होता है तो या तो हम किसी शोल्डर जॉइंट पे भी हम आ सकते हैं, और या फिर किसी ज़हनी तनाव में या डिप्रेशन या उस पर भी हमारी वीडियो आ सकती है। तो जैसी आएगी तो आपको पता चल जाएगा, अगर आपने जो है वो कोशिश किया हुआ है कि वीडियो आने से आपको पता चल जाए।
اور شیئر ضرور کر لیں تاکہ دوسروں کو یہ باتیں اگر آپ کو اچھی لگ رہی ہیں اور سمجھ میں آ رہی ہیں اور مفید لگ رہی ہیں کہ ایک اچھی بات آگے پھیل جائے گی اتھینٹسٹی کے ساتھ. کوئی اس میں جو ہے وہ اونگی بونگی والی باتیں نہیں ہیں کہ یہ کر دیں یہ ہو جائے گا، یہ کر دیں یہ ہو جائے گا. لائف اسٹائل کی چینجز ہے، کھانے کی احتیاط ہے. 2 ٹاپک آج ہم نے کور کر لیے کہ گلے کا انفیکشن کس کی وجہ سے، اور گارڈ ہارٹ بن سینے کی جلن، دل کی جلن پہ کبھی پھر بات کر لیں گے. اللہ حافظ.